वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल राजा सोनी टेक्निकल से। तो गाइस आप कैसे हो, आपके अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बताऊंगा विजिबल सेटिंग के रिलेटेड। विजिबल सेटिंग क्या होती है? अगर J2, J5, J7 फ़ोन में प्रॉब्लम आती है आपको वॉल्यूम अप डाउन में, तो अगर कोई भी की प्रेस करते हो तो वर्क नहीं करता है। अगर जैसे कि मेरे पास J2 का फ़ोन है, वॉल्यूम अप या डाउन वाले की प्रेस करते हो तो इसमें लिखा आता है डिसेबल विजिबल सेटिंग, तो वो प्रॉब्लम आती है, ये वर्क नहीं करता। तो आप उसको सेटिंग से भी ठीक कर सकते हो और साथ में फ्लैश करके भी ठीक कर सकते हो। तो अगर नए जुड़े प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि मैं किसी फ़ोन के रिलेटेड कोई भी टिप्स लेके आऊँ तो उसका आपको नोटिफिकेशन है, आपको देख पाएंगे। तो इसी तरह से मैं हर फ़ोन के रिलेटेड आपके लिए कोई ना कोई ट्रिक्स लेके आता रहता हूँ। तो गाइस आज मैं आपको J2 के रिलेटेड और साथ में J5, J7 की सबकी ट्रिक्स बताऊँगा, उसको कैसे ठीक कर सकते हो। अलग अलग स्टाइल में इसकी टिप्स दूँगा। तो गाइस हम शुरू करते हैं, लेट्स गो स्टार्ट नाउ। आज की वीडियो में आपको बताऊँगा मेरे पास J2 एक फ़ोन है, उसका जो म्यूज़िक की साउंड है उसमें अगर प्रॉब्लम हो तो आप कैसे ठीक कर सकते हो। मैं अलग अलग स्टेप में आपको उसकी टिप्स बताऊंगा। जैसे कि मैं वॉल्यूम अप वाला की को प्रेस कर दूंगा, जैसे मैं इसको प्रेस कर दूंगा तो यहाँ पे लिखा हुआ है डिसेबल टर्न ऑफ ऑल साउंड इन विजिबिलिटी सेटिंग। तो ये सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम्स होती है। तो मैं आपको वन बाय वन टाइप्स की टिप्स बताऊँगा। तो सबसे पहले हम इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो सिंपली मैं सेटिंग पे चला जाऊंगा। जैसे मैं सेटिंग पे चला जाऊंगा तो उसके बाद मैं रिंग ट्यून वाला सेटिंग पे क्लिक कर दूंगा मैं। तो जैसे मैं रिंग ट्यून एंड साउंड पे क्लिक कर दूंगा, उसके बाद रिंग ट्यून, तो मैं कोई भी रिंग ट्यून पे क्लिक कर दूंगा, किसी भी ट्यून पे। तो कोई भी साउंड जब भी मैं साउंड नहीं आएगी तो जब भी मैं क्लिक करूँगा तो ये थी ट्रिक्स इस वीडियो में कि आप अपने J2 के जो सॉफ्टवेयर हैं, जो विजिबल सेटिंग है, उसको आप कैसे ठीक कर सकते हो। तो नेक्स्ट किसी और फ़ोन की कोई प्रॉब्लम्स होगी तो मैं आपके लेके आऊँगा। तो गाइस तब तक के लिए थैंक्स।